दोस्तों, क्या आपके भी घर में लव बर्ड्स ब्रीड नहीं कर रहे हैं? अगर नहीं कर रहे हैं तो आज मैं एक ऐसा फॉर्मूला बताऊंगा जिससे वो ब्रीड करेंगे ही करेंगे। सो अगर आपके घर में भी लव बर्ड्स ब्रीड नहीं कर रहे हैं तो फर्स्टली जो आपको मेन काम करना है, आप जिनसे लाए हो, जिस भी शॉप से बर्ड शॉप से लाए हो, आपको उनका ब्रीडिंग एज पूछना है, यानी कि वो कितने मंथ के हैं। अगर वो 12 से 13 मंथ के हो गए तो आप उन्हें ले लेना। 12 से 13 मंथ के बाद बर्ड ब्रीडिंग के काबिल होता है। सो मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। मैं तो लव बर्ड्स लेकर आया था पर वो ब्रीड नहीं कर रहे थे, और जब मैंने उनसे पूछा कि इनकी एज कितनी है, उन्होंने 6 मंथ बताया था। तो फिर 12 मंथ के बाद इन्होंने ब्रीडिंग करना शुरू कर दी थी। वीडियो को अच्छी लगी, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना।